أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة اسٹیج پر موجود تمام ہی معزز علماء محترم ذمہ داران جماعت اور جمعیت رام کپم کی جماعت کے معزز ذمہ داران معزز شرکاء اجلاس اور پردہ نشین خواتین اسلام اس اجلاس کا یہ اختتامی خطاب ہے یا اس جلسے کی یہ آخری تقریر ہے صدارتی تقریر ہے صدارتی تقریر میں یہ گنجائش ہوتی ہے کہ ایک موضوع پر بولنے کے بجائے بولنے والا کئی موضوعات پہ بول سکتا ہے وقت بھی ہمارے سامنے بہت کم ہے لیکن میں اس مختصر سے وقت میں کچھ مفید باتیں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا سب سے پہلی بات محترم بھائیوں محترم بہنوں یہ بات اچھی طرح سے جان لو ہم نے آپ نے جس دور میں آنکھ کھولی ہے اللہ نے جس زمانے میں ہم کو اور آپ کو پیدا کیا ہے یہ فتنوں کا دور ہے فتنوں کا زمانہ ہے دیکھو فتنے تو ہمیشہ رہے ہمیشہ سے رہے ہیں لیکن یہ جو دور جس میں ہم نے آنکھ کھولی ہے یہ کچھ الگ ہی دور ہے یہ وہ دور ہے کہ جہاں وہ فتنے جن فتنوں کو آج سے 100 سال پہلے حدیث پڑھانے والا محدث تفسیر پڑھانے والا مفسر یہ کہہ کے پڑھاتا تھا کہ یہ ابھی ہوا نہیں آگے ہونے والا ہے یہ فتنے ابھی آئے نہیں فیوچر میں آنے والے ہیں یہ ہونے والا ہے آنے والا ہے کہہ کر جو باتیں پڑھائی جاتی تھیں آج وہ ساری باتیں وہ سارے فتنے ہمارے سامنے ہو رہے ہیں اب یہ فتنے کیا ہیں میں اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا لیکن ان فتنوں کی وجہ سے میرے آگے آپ کے آگے اور دین پر چلنے والے ہر شخص کے آگے جو سب سے بڑا چیلنج ہے وہ کیا ہے جانتے ہیں کہ فتنوں کے اس دور میں اپنے ایمان کو کیسے بچائیں فتنوں کے اس دور میں اپنے عقیدے کو کیسے بچائیں فتنوں کے اس دور میں اپنی دینداری کو کیسے بچائیں فتنوں کے اس دور میں اپنی جوانی کو کیسے بچائیں فتنوں کے اس دور میں اپنے کیریکٹر کی حفاظت کیسے کریں فتنوں کے اس دور میں اپنی سچائی کی حفاظت کیسے کریں فتنوں کے اس دور میں ہم کیسے امانت دار بنیں ارے سب طرف جھوٹوں کا بازار گرم ہے سب طرف جھوٹ بولنے والے ہیں جھوٹوں کے درمیان رہ کر سچ بولنا بہت بڑا چیلنج ہے سب طرف خائنوں کی کثرت ہے خیانت کرنے والے لوگ ہیں خائنوں کے درمیان رہ کے امانت پہ قائم رہنا بہت بڑا چیلنج ہے سب طرف نفس پرستی ہو رہی ہے نفس پرستی کے ماحول میں رہ کر خدا پرستی کرنا بہت بڑا چیلنج ہے سب طرف دنیا داری نظر آ رہی ہے دنیا داری کے اس ماحول میں رہ کے دینداری پیدا کرنا بہت بڑا چیلنج ہے آج یہی چیلنج ہے جو ہم سب فیس کر رہے ہیں اور آپ دیکھتے نہیں ارتداد کی کتنی خبریں آ رہی ہیں اگر آپ کی نظر سوسائٹی پہ حالات پہ سماج پہ گہری ہے واللہ العظیم ہوش اڑ جائے گی ہوش اڑ جائے گی کانپنے لگیں گے کتنے لوگ مرتد ہو رہے ہیں ہماری کتنی بچیاں مرتد ہو رہی ہیں ہمارے کتنے نوجوان مرتد ہو رہے ہیں اور اگر کوئی مرتد نہیں بھی ہو رہا ہے تو وہ عبداللہ عبدالرحمن اس کا نام ہے مگر فکری طور پہ مرتد ہو چکا ہے تو مسلمان عبداللہ عبدالرحمن نام ہے مگر فکری طور پہ مرتد ہے فکری طور پہ مرتد کا مطلب کیا ہے خود تو مسلمان کہتا ہے مگر اسلامی تعلیمات پہ اسے خود شرح صدر نہیں ہے
इस्लामी तालीमात पे उसे कुछ शरह सदर नहीं है। तो बहुत चैलेंज भरे माहौल में हम जी रहे हैं। ऐसे में याद रखो मोहतरम भाइयों, फितनों के माहौल में दीन पे इस्तेकामत के लिए सबसे बुनियादी जरूरत इल्म। इल्म है जो आपके ईमान की हिफाजत करेगा, आपके अकीदे की हिफाजत करेगा। और ये जमाने के फितने जो जो शुभात और सवालात आपके दिल में डालते हैं, इल्म है जो इसका जवाब देगा। इसलिए इल्म से जुड़ जाइए, इल्मे की दावा सुन्नत से जुड़ जाइए, उलमा से जुड़ जाइए, उलमा से करीब आ जाइए, इल्म से जुड़ कर रहिए। सबसे पहली बात, इल्म से जुड़ोगे कोई फितना आपको आसानी से शिकार नहीं कर सकेगा। इल्म आपके दीन और ईमान की हिफाजत करेगा। और दूसरी चीज मोहतरम भाई और मोहतरम बहनों, फितनों के इस माहौल में अपने दीन ईमान और अकीदे की हिफाजत के लिए दुआओं का सहारा लीजिए, दुआओं का सहारा लीजिए। गिड़गिड़ा के मांगिए, अल्लाह से यकीन के साथ मांगिए, इसरार के साथ मांगिए, हमारा रब इन्ना रब्बी लसमी और दुआ। वो बहुत दुआओं का सुनने वाला है, वो बहुत सुनने वाला है। मसला यह है कि हम मांगते नहीं, और मांगते हैं तो गाफिल दिल के साथ मांगते हैं। दुआ करते हैं तो हमारी दुआओं में यकीन की कैफियत नहीं होती है, दुआ करते हैं तो हमारी दुआओं में गिड़गिड़ाहट की कैफियत नहीं होती है। आप अपने रब से मांगिए, यकीन के साथ मांगिए, गिड़गिड़ाकर मांगिए, इसरार के साथ मांगिए, तहज्जुद के वक्त मांगिए, सजदों में मांगिए। वल्लाहिल अज़ीम रब्बुल आलमीन आपकी दुआएं सुनेगा। तो अल्लाह से दीन पर इस्तेकामत मांगिए दुआओं में। اللهم مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك اللهم مصرف القلوب صرف قلبي على طاعتك। प्यारे नबी दुआ करते थे, ऐ अल्लाह दिलों को फेरने वाली जात मेरे दिल को तेरे दीन की तरफ फेर दे। इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम की जिंदगी पढ़िए। इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम इमामुल मुवहिदीन है, इमामुल अंबिया है, और शिर्क जदा माहौल में अल्लाह ने मबूस फरमाया। इब्राहिम खलीलुल्लाह ने अपनी आने वाली नस्लों के दीन और ईमान की हिफाजत के लिए दुआओं का सहारा लिया। खलीलुल्लाह ने अपनी आने वाली नस्लों के ईमान और अकीदे की हिफाजत के लिए दुआओं का सहारा लिया। और अल्लाह ने हजरत इब्राहिम खलील की दुआओं की बदौलत उनके बच्चों उनकी नस्लों में हमेशा हिदायत को बाकी रखा। وَجْنُبْنِي وَبَنِيَ أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ इब्राहिम खलीलुल्लाह दुआ करते हैं, अल्लाह मुझे और मेरे बच्चों को बुतपरस्ती के फितने से बचा लेना। رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي اے اللہ مجھے نمازی بنا دے, میرے بچوں کو نمازی بنا دے۔ یہ جو خلیل اللہ کی دعائیں تھیں, ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم, خليل الله کی یہ دعائیں ہزارہا سال تک ان کی نسلوں کو سایہ دیتی رہیں۔ اس لیے فتنوں کے اس ماحول میں علم سے جڑنے کے ساتھ ساتھ اللہ رب العالمین سے مانگیے, اللہ سے امید لگائیے, دستے سوال اس کے سامنے دراز کیجئے, اپنے ایمان اور عقیدے کی حفاظت کیجئے۔ دوسری بات मोहतरम भाइयों, हमारे मुआशरे में दीन की जिस चीज को सबसे ज्यादा हम जाया कर रहे हैं वो है नमाज। नमाज के सिलसिले में दो बातें मैं कहना चाहूंगा। एक तरफ हमारे वो भाई जो नमाज पढ़ते नहीं, या पढ़ते हैं तो एक नमाज पढ़े दो नमाज छोड़ दिए, आज पढ़े कल छोड़ दिए, या जुमा पढ़े तो फिर दोबारा जुमा। मैं अपने ऐसे भाइयों से कहना चाहूंगा जो नमाज के सिलसिले में गफलत में मुब्तला हैं, याद रखो एक मुसलमान की पहचान नमाज है। कुफ्र और इस्लाम में फर्क करने वाली चीज नमाज है, शिर्क और तौहीद में फर्क करने वाली चीज नमाज है। بين الكفر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا العہد الذی بیننا وبینہما الصلاۃ فمن ترکہا فقد کفر۔ नमाज का एहतमाम कीजिए, नमाज की पाबंदी कीजिए, और जान लीजिए कि प्यारे नबी जिनके उम्मती होने का हमें शरफ हासिल है, जिनकी मोहब्बत का दम हम भरते हैं, दुनिया से जाते हुए आपकी ज़बाने मुबारक पे जो वसीयत थी वो यही थी, अस्सलाह अस्सलाह। आखिरी सांसें नबी की चल रही है और आप अपनी उम्मत को वसीयत फरमा रहे हैं, आप कह रहे अस्सला अस्सला, लोगों नमाज नमाज। आप नमाज को जाय कर रहे हो,
अपने नबी की वसीयत को जाये कर रहे हो, आप नमाज को जाये कर रहे हो, अपने पैगंबर की नसीहत को जाये कर रहे हो। इसलिए मोहतरम भाइयों, नमाज की पाबंदी करो। अगर आज तक आपसे कोई कोताही हुई है, कोई गफलत हुई है, आज के बाद ये गफलत नहीं होनी चाहिए। इस इज्तिमा से अगर आप सिर्फ नमाज की पाबंदी का अहद लेकर उठेंगे कि आइंदा से मैं एक नमाज नहीं छोड़ेंगे और जो जो गफलत होती रही उससे तौबा करेंगे, वल्लाहिल अज़ीम इज्तिमा मुनाकिद करने वाले अपने मकसद में कामयाब हो जाएंगे। अगर आप में से एक ने भी ये अहद किया, ये वादा किया और ये अज़्म करके मजलिस से उठें कि आज से हम नमाज की पाबंदी करेंगे। माओ बहनों से भी गुजारिश है, अपने घरों में नमाज का माहौल रखो, अपने बच्चों को नमाजी बनाओ। नमाज जिस घर में होती है उस घर में बरकत होती है, नमाज जिस जिंदगी में होती है वो जिंदगी बरकत वाली होती है। जिस जिंदगी और जिस घर में नमाज नहीं वो जिंदगी बेबरकत, वो घर बेबरकत हुआ करता है। और दूसरी बात, नमाज जो में हमारे भाई पढ़ते हैं, जो पाबंद हैं, जो हमारे भाई हमारी बहनें नमाजी हैं, उनसे एक बात कहनी है और वो ये है कि जो एक तरफ मसला ये है कि बहुत सारे हम में से बेनमाजी, अच्छा जो नमाजी हैं उनका मसला ये है उनकी नमाजें बेरूह, उनकी नमाजें बेअसर, उनकी नमाजें बेरंग, उनकी नमाजें बेजान। क्या मतलब? कहने को मैं अजान सुन के मस्जिद में हाजिरी दे रहा हूँ, इमाम के पीछे नमाज पढ़ रहा हूँ, सुन्नतें अदा कर रहा हूँ, मगर मसला यह है नमाज की असल रूह जिसे शरीयत ने खुशू और खुजू से ताबीर किया कि ये जिस्म के साथ दिल भी शामिल होना चाहिए इस नमाज में। दिल भी लगे नमाज में, दिमाग भी लगे नमाज में, जिस्म भी रहे नमाज में और रूह भी रहे नमाज में, जाहिर भी रहे नमाज में, बातिन भी रहे नमाज में। आदमी अपने पूरे वजूद के साथ नमाज का हो जाए, इस कैफियत की बहुत कमी है। नमाज पढ़ने वालों में खुशू खुजू की रूह नहीं पाई जाती है, लिहाजा अपनी नमाजों में खुशू खुजू की रूह पैदा किया करो। और खुशू खुजू की रूह पैदा करने के लिए एक आसान जरिया तो ये है कि नमाज में जो आप पढ़ते हैं उसका ट्रांसलेशन जाने। सूरह फातिहा पढ़ते हैं, जो जम्मे सूरा, जो जो छोटी छोटी सूरतें याद हैं, या जो जो रुकू सजदे अत्तहियात में दुआएं पढ़ी जाती हैं, सबका ट्रांसलेशन जान लीजिए। तब आप जब ट्रांसलेशन जान लेंगे, नमाज में पूरा फोकस आपका जो आप पढ़ रहे हैं उस पर रहेगा, इस तरह आपकी नमाजों में खुशू खुजू आएगा। और खुशू खुजू लाने की दूसरी तदबीर शरीयत ने बताई। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुशू खुजू पैदा करने के लिए एक बहुत ही आसान और बहुत ही बकारामद नुस्खा आपने बताया। आपने हजरत अबू अय्यूब रजी अल्लाह को नसीहत करते हुए कहा, सल्ले सलातम वद्या। आपने कहा सल्ले सलातम वद्या। देखो ये नसीहत सुनो, इस एक नसीहत पे अमल हो गया ना, हमारी नमाजों की कैफियत बदल जाएगी। आपने सहाबी से कहा सल्ले सलातम वद्या, नमाज पढ़ो, हर नमाज को ये समझ कर पढ़ो कि हो सकता है ये मेरी जिंदगी की आखिरी नमाज होगी। जब भी नमाज के लिए खड़ना हो, जब भी अल्लाहु अकबर कहना हो, तुम चाहे नौजवान हो, तुम चाहे तंदुरुस्त हो, तुम चाहे कितने मजबूत हो, तुम चाहे कितने ताकतवर हो, मौत का कोई वक्त नहीं हुआ करता। जरूरी नहीं कि मौत हमेशा बीमार को ही आए, जरूरी नहीं कि मौत हमेशा बूढ़ों ही को आए, मौत का कोई टाइम टेबल नहीं होता है। इसलिए प्यारे नबी ने कहा, जब नमाज के लिए खड़े होना हो, ये सोच के खड़ना कि हो सकता है ये मेरी जिंदगी की आखिरी नमाज हो, नहीं मालूम इसके बाद रुकू करने की तौफीक मिलेगी कि नहीं, नहीं मालूम इसके बाद अल्लाह के सामने सर झुकाने का मौका मिलेगा कि नहीं, नहीं मालूम इसके बाद सजदा करने की सआदत मिलेगी कि नहीं। लिहाजा हर नमाज को यह समझ के पढ़ो कि तुम्हारी जिंदगी की आखिरी नमाज। आप जरा सोचिए, कोई ऐसा पेशेंट हो मेरे भाई जिसका कोई बहुत बड़ा रिस्की ऑपरेशन होने वाला हो, समझ रहे हैं? और ऐसा ऑपरेशन कि बचने के चांसेस 50-50 हो या बचने के चांसेस कम हो। ऐसा पेशेंट जब ऑपरेशन थिएटर में दाखिल होता है ना, क्या करता है वो?
अपने रिश्तेदारों से गले मिलता है, रोता है, सब करता है, और आखिरी काम वो जो क्या करता है, दो रकात नमाज पढ़ता है, दो रकात नमाज पढ़ता है। आप यकीन कीजिए कि वो उस दो रकात में इतना खुशू होता है, इतना खुशू होता है कि शायद शायद उसकी जिंदगी की सच्ची से सच्ची नमाज अगर कोई रही है तो यही नमाज, इसलिए कि उसे अब यकीन है, यकीन नहीं कि अब मैं ऑपरेशन थिएटर से बसलामत वापस आऊंगा कि नहीं। इसलिए मोहतरम भाइयों, जो नमाजी हैं वो अपनी नमाजों में खुशू खुशू की रूह पैदा करें, नमाज हमारी सही हो जाएगी तो नमाज हमारी पूरी जिंदगी को दुरुस्त करेगी, हमारे मामलात को दुरुस्त करेगी, हमारे अखलाक को दुरुस्त करेगी, हमारी मुआशरत को दुरुस्त करेगी, हमारे लेन देन को दुरुस्त करेगी, नमाज पूरी जिंदगी को बदल के रखती है। और आखिरी में मैं अपने नौजवान भाइयों से मुखातब होकर कुछ एक दो बातें कह के अपनी गुफ्तगु ख़त्म करता हूँ। हमारे मुआशरे के बहुत सारे मसाइल ऐसे हैं जो नौजवान नस्ल से जुड़े हुए हैं, नौजवान लड़कों से, नौजवान लड़कियों से, और इस वक्त एक मसला जो आलमी पैमाने पर सबसे ज़्यादा परेशान कुन है वो है ड्रग्स और मंशियात का मसला, नशा लेने का मसला। नौजवानों की एक बड़ी तादाद नशे की इस लानत में मुबतला है, ड्रग्स की इस लानत में मुबतला है, मंशियात की इस लानत में मुबतला है। और ये सिर्फ लड़कों की बात नहीं है, खबरें मिलती हैं कि लड़कियां भी ड्रग्स लेने में लड़कों से बहुत आगे हैं। और ये सिर्फ अमीर घरानों की बात नहीं, मिडिल क्लास घरानों के लड़कों नौजवानों की सूरत हाल है। मोहतरम भाइयों और मोहतरम माओ बहनों, सरपरस्तों को भी यहां तवज्जो देना है, आपका बच्चा अगर ड्रग्स तक पहुंचता है वह ऐसे ही नहीं पहुंचता, पहले उसके मुकद्दमात हैं, आपने अगर उन मुकद्दमात पे रोक लगाई होती तो आज वो ड्रग्स तक ना पहुंचता। क्या है मुकद्दमात? बीड़ी है, पहले सबसे पहले बीड़ी है, थोड़ा तरक्की करके सिगरेट तक पहुंचता है, थोड़ा तरक्की करके गुटके तक पहुंचता है, गुटके के बाद तरक्की करके शराब तक पहुंचता है, शराब के बाद तरक्की करके ड्रग्स तक पहुंचता है। पूरा चैन सिस्टम है ये, पूरा चैन सिस्टम है ये। बात शुरू होती है बीड़ी से, जाती है सिगरेट तक, जाती है गुटके तक, जाती है शराब तक, और फिर बिलाखिर इंसान पहुंचता है नशे की लानत तक। और अगर किसी खानदान का एक नौजवान नशे का आदि हो गया ना, वो अपने पूरे खानदान की इज्जत और आबरू को रोड पे लाके रखता है। नशे का आदि नौजवान कब क्या हादिसा बर्पा कर देगा, या कब खुद हादिसा बन जाएगा, कब किसका मर्डर कर देगा, कब किस पे हमला कर देगा, कुछ कहा नहीं जा सकता। वो अपने आपे से बाहर होता है, बेकाबू होता है, नशे की इस लानत में मुब्तला होकर आज लाखों नौजवानों की जवानियां खतरे में हैं, और जो नशे में मुब्तला है उनकी जिंदगियां, उनकी जवानियां खतरे में, उनकी इज्दवाजी जिंदगियां बुरी तरह से नाकाम है। इसीलिए तौबा करो, अगर आपको बीड़ी सिगरेट की आदत है तो तौबा करो, गुटके की आदत है तो तौबा करो, यही लानतें हैं जो आपको नशे की लानत तक पहुंचाती है। मैं आपसे कहूंगा आज के इस इज्तिमा में आप आए हैं, अहद करके उठो, अगर बीड़ी सिगरेट गुटके के आदि हो अभी अल्लाह से अहद करो नमाज पढ़ के कि परवरदिगारा मुझे तौफीक दे, मैं ये बुराई छोड़ना चाहता हूँ। और मेरे नौजवान साथियों, आपसे एक और बात कह के मैं जिंदगी, आप चाहते हैं कि सही रास्ते पर गामजन रहे, सही रास्ते पर चलती रहे, तो देखो छोटी छोटी प्यारे नबी की तालीमात ऐसी हैं कि एक एक तालीम पे आप अमल करेंगे, वो एक तालीम पर इखलास के साथ होने वाला अमल आपकी ज़िंदगी को बदल देगा। ये जो दाढ़ी की सुन्नत है, आपसे गुजारिश, सिर्फ अपने चेहरे पे दाढ़ी की सुन्नत को सजाओ, अपने चेहरे पे दाढ़ी की सुन्नत को रखो, ये दाढ़ी की सुन्नत आपकी ज़िंदगी को बदल के रख देगी। और ये दाढ़ी की सुन्नत आपको बहुत सारी हराम कारियों से बचा लेगी, ये दाढ़ी की सुन्नत आपको बड़े बड़े गलत कामों से बचा लेगी। कैसे बचाएगी? चेहरे पे दाढ़ी है तो किसी लड़की को देखते हुए शर्म आएगी आपको, दाढ़ी रख के मैं देख रहा हूं, चेहरे पे दाढ़ी है किसी भी लड़की को छेड़ते हुए आपको शर्म आएगी कि मैं दाढ़ी रख के काम कर रहा हूं, चेहरे पे दाढ़ी है थिएटर में दाखिल होते हुए शर्म आएगी कि दाढ़ी रख के मैं थिएटर में दाखिल हो रहा हूं। इसलिए अपने चेहरे पे दाढ़ी की सुन्नत को सजाओ,
और जवानी में अपनी जवानी की हिफाजत करो, जवानी में अपनी जवानी को दागदार मत करो, इश्क़ो मोहब्बत की आलूदगियों से अपनी अखलाक व किरदार को दागदार मत करो। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नुस्खे शिफा बताया, ये जिनसी बेराह रवि ये अय्याशी से बचने के लिए आपने कहा, या माशर الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجا। आपने कहा कि ऐ नौजवानों, तुम में से जिसके अंदर भी शादी करने की सकत है, माल भी है, जवानी को पहुंच चुके हैं, तो शादी जल्दी कर लो। या माशर الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج। शादी जल्दी करोगे, नजर की भी हिफाजत होगी, शर्मगाह और आबरू की भी हिफाजत होगी। ومن لم يستطع, और अगर जवानी को पहुंच चुके हो, पैसा नहीं है, बीवी को मेहर नहीं दे सकते, बीवी को खिला पिला नहीं सकते, बीवी को घर में रखने की सकत नहीं है और जवानी को पहुंच चुके हो, तो फिर क्या करना है अपनी जवानी की हिफाजत के लिए, अपनी जवानी को बेदाग रखने के लिए? फारीही बिसोम, ऐसे नौजवान को कसरत से नफिल रोजे रखना चाहिए, जुमेरात और पीर का रोजा रखना चाहिए, अय्याम 20, 13, 14, 15 तारीख के रोजे रखने चाहिए, 100 में दाऊदी रखना चाहिए, एक दिन रोजा और एक दिन खाना पीना। कहा रोजा क्या करेगा? रोजा आपको ये जो जिंसी बेरारवी के जितने रस्ते हैं, जो आपकी शहवत आपको जिस तरफ घसीट के ले जाना चाहती है, रोजे की इबादत आपकी हिफाजत करेगी, आपके जवानी की, आपकी अखलाक की, आपके किरदार की, आपके अंदर कुव्वत कंट्रोल का पावर आएगा, आप अपने आप पर काबू रख पाएंगे रोजे की वजह से। तो बहरहाल मेरे नौजवान साथियों, मेरे भाइयों बहनों, आप खुद को संभालना है, खुद को सुधारना है। जिस कौम का जवान सुधरा रहेगा, उस कौम का मुस्तकबिल रोशन होगा, जिस कौम की नौजवान नस्ल बर्बाद हो गई, उस कौम का मुस्तकबिल बर्बाद हो गया। जब हमारे नौजवानों को हम क्लबों में, सिनेमा में, मौसीकी म्यूजिक के कल्चर में, गलत किस्म के फ्रेंड सर्कल में, नशे की लत में मुब्तला देखते हैं, तो दिल खून के आंसू रोता है, क्योंकि इन नौजवानों की तबाही की शक्ल में मुस्तकबिल की उम्मत मुस्लिमा की तबाही का मंजर हमें नजर आता है। इसलिए आप बन जाओ, आप सुधर जाओ, आप सवर जाओ, आप निखर जाओ और आप बन जाओ, तो आपका यह सवरना सुधरना उम्मत के मुस्तकबिल को रोशन करेगा। मैं अपनी गुफ्तगु को इन्हीं चंद नुकात पर समेटते हुए रब्बुल इज्जत से दुआ करता हूं कि परवरदिगार आलम हम सबके जमा होने को कबूल फरमाए। यहां जो नसीहतें उलमा ने की हैं सुबह से अब तक, अल्लाह हमारे इन सामीन को, हमारी माओ बहनों को इन कीमती नसीहतों पर अमल करने की तौफीक अदा फरमाए। मुंतजमीन इजलास जिन्होंने इस इजलास के लिए तगदो की, मेहनत की, कोशिश की, जिस तरह से भी उन्होंने जस्तजू की है, अल्लाह ताला उनकी मेहनतों का बेहतर सिला उन्हें दुनिया और आखिरत में अता करे। वसल्लल्लाहु वसल्लम अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व आलिही व सहबिही अजमाइन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।